हेलो फ्रेंड, मैं हूं डॉक्टर जावेद अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर अली लोक सेवा यूट्यूब चैनल के डॉक्टर अली चैनल। आज हमारे बीच में एक पेशेंट है जिसका हम आज ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं। देख सकते हैं आप, स्कैपुला विंगिंग था जिसके 3 सेटिंग अब तक हो चुके हैं। ये लास्ट सेशन है पेशेंट का, थोड़ा सा भी है, वो भी आज हम उनका एडजस्टमेंट कर देंगे। अच्छा, आपके हाथ में भी चोटें आ रहे थे, अब अपर बैक में पेन हो रहा था इनके, ये इनकी कंप्लेन थी। तो आज हम उनका लास्ट सेशन करेंगे, स्कैपुला भी एडजस्ट कर देंगे आज। ये और डॉर्सल में, सर्वाइकल में भी इनको पेन होता था। ये वज़न उठाने की वजह से, झटका लगने की वजह से हाथ में पेन हो रहा था पेशेंट को। अभी हल्का सा स्टिफनेस है, आज फाइनली इनको फुल एडजस्टमेंट कर देंगे और आज इनका ट्रीटमेंट ख़त्म कर देंगे।